Subscribe to Top 5 Bollywood channel, press the bell icon for latest updates. रानू मंडल ने ली नई कार। जी हाँ, वायरल होने के कुछ दिन बाद ही हिमेश रेशमिया अपनी अपकमिंग मूवी हैप्पी हार्डी एंड हीर का गाना रानू के साथ रिकॉर्ड किया। आपको बता दें कि सलमान खान के कहने पे हिमेश ने रानू मंडल को ये मौका दिया। रानू को हिमेश के साथ गाना रिकॉर्ड करने के 7 से 10 लाख की सैलरी मिली। हाल ही में रानू ने एक नई कार भी ले ली जो कि रेंज रोवर है, जिसकी कीमत 40 से 50 लाख के बीच है। रिपोर्ट से ये मालूम होता है कि इससे पहले सलमान खान ने रानू मंडल को अपनी खुद की कार दे दी जो कि रोल्स रॉयस है, जिसकी कीमत 13 करोड़ से भी ज़्यादा है। दोस्तों, अगर आप भी रानू मंडल की आवाज़ पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करना मत भूलें और नीचे कमेंट करके बताएं कि रानू के गाने आपको कैसे लगे।